फटवा दिए किसी को है। तो आज हम लाए हैं 12 वोल्ट 10 एम्पियर एडाप्टर रिपेयरिंग में, जिसका कैपेसिटर लूज था और यहाँ पर इसके ब्रिज डायोड में फॉल्ट हो गया है और यहाँ पर 416 वोल्ट की लगी पीएफ भी फॉल्ट हो गई है। तो सबसे पहले तो इसमें एक कैपेसिटर को लगा दिया जाएगा और इससे चलता है क्रिकेट की जो बॉलिंग वाली जो मशीन होती है, लिवरेज बॉलिंग मशीन, वो से यूज होता है। और इसके हम रिपेयरिंग करके देखते हैं। यहाँ की जली हुई पीसीबी को जोड़ दिए हैं, आगे सप्लाई चेक कर लेंगे और ये बनके के रेडी है। इसको हम टेस्ट कर लेंगे। ये 12 वोल्ट 10 एम्पियर में एडाप्टर था जिसका कनेक्शन लूज था। और तो इस तरह से जो फॉल्ट है तो आप बना सकते हैं। ये ओके टेस्टेड हो गया है। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार। हाँ।